10 बंदे मारे हैं इसने और एक ही लड़की थी, वो चिराग बुझा दिया है इसने हमारा। इसको बख्शा नहीं जाए। से अच्छी भली आई है बाइक पे दवाई लेने खांसी की, इसने इंजेक्शन गलत लगाया। क्या नाम था जी बेटी का? टीशा बत्रा। कैसे डरी? कुछ भी नहीं था, घर से अच्छी भली आई है बाइक पे दवाई लेने खांसी की, इसने इंजेक्शन गलत लगाया। हाँ, बिल्कुल। फिलहाल पुलिस आई है मौके पर? हाँ, पुलिस आई है। पुलिस तो ले गई है उसको, लेने देने करके ले लेगी, उसको छोड़ देगी। हमारा नाश हो गया, हमारा चिराग बुझ गया। इसको यहाँ से इसने 10 बंदे मारे हैं त्रावड़ी के अंदर। मेरा भाई भी मारा है 50 साल की उम्र का। डेढ़ साल हुए, डेढ़ साल हो गए, मेरा भाई भी मारा है। पता ना वो। हाँ जी, क्या कहना चाहेंगे सर? क्या भाई हमारे साथ बहुत अन्याय हुआ है। मैं लड़की का दादा बोल रहा हूँ, मेरा नाम परमानंद है। आई समझ में 76 साल की उम्र है। इसको फांसी की सजा दी जाए, इसको यहाँ से खत्म किया जाए। 10 बंदे मारे हैं इसने और एक ही लड़की थी, वो चिराग बुझा दिया है इसने हमारा। इसको बख्शा नहीं जाए, बिल्कुल नहीं बख्शा जाए। अगर पंजाबी वर्ग का खट्टर साहब है तो हमारी रिपोर्ट को सुनेगा, हमारी विचारों को सुनेगा। खट्टर साहब से हम हाथ जोड़ के विनती करते हैं, इसको यहाँ से खत्म किया जाए त्रावड़ी से। क्या मामला था सर? ये क्या था नाम बेटी का? कैसे? एक गुड़िया है टीशा, 15 साल की एज है, जो आज दवाई लेने के लिए आई थी, भी खांसी हुई थी उसको। तो उनका आरोप है कि जैसे गुड़िया को टिक्का लगाया उसकी डेथ होगी। हमने एप्लीकेशन ले लिया, FIR दर्ज करके जो भी कार्रवाई बनेगी वो अमल में लाई जाएगी। डॉक्टर से पूछताछ की जा रही है? हाँ जी बिल्कुल। पोस्टमार्टम वगैरह? हाँ जी, पोस्टमार्टम कराएंगे जी बोर्ड द्वारा इसका।